Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let स्वागत है आप सभी का इस चैनल में। आज मैं स्प्लेंडर बाइक का फुल रिस्टोरेशन करने वाला हूं। इस वीडियो में मैं सभी पार्ट को खोलने और फिटिंग करने का वीडियो दिखाने वाला हूं। आप देखते रहिए मैं इस बाइक को क्या क्या काम करने वाला हूं। इस बाइक में कौन कौन सा पार्ट को चेंज करने वाला हूं, मैं इसकी जानकारी आपको देने वाला हूं और इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कितना खूबसूरत बनने वाला है ये स्प्लेंडर बाइक। इसको मैं पार्ट 1 और पार्ट 2 दो भागों में बनाकर दिखाने वाला हूं। चलिए इसको बनाने की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं हम। और आप चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन के बटन को क्लिक करें और जल्द से जल्द कमेंट करें कि कैसा लग रहा है वीडियो और आपके दोस्तों तक जल्दी से जल्दी शेयर करना ना भूलें। वीडियो को आप पूरा देखेंगे तभी आप पूरे गाड़ी को खोलना और पूरे गाड़ी को फिटिंग करना इसी वीडियो में आप सीख सकते हैं। देखते रहिए आप कैसे होता है रिस्टोरेशन, कैसे पुराना बाइक को नया बनाया जाता है।